गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन. टुडे वी सी द एनसीईआरटी सॉल्यूशन, दैट इज़ द एक्सरसाइज सॉल्यूशन फॉर चैप्टर नंबर 1. ऑलरेडी वी हैव कंप्लीटेड द चैप्टर विद द टॉपिक विच आर देयर इन एक्सक्लूड विच आर देयर इंक्लूडेड एक्सक्लूडेड इट वी आर नॉट डूइंग. सो व्हेन वी टॉक्ड अबाउट दिस एक्सरसाइज, वॉट एवर द ओमिटेड क्वेश्चन आर देयर, ऑलरेडी आई हैव गिवन दैट पर्टिकुलर क्वेश्चन फ्रॉम द एक्सरसाइज विच डोंट हैव टू डू. टुडे वी हैव जस्ट सॉल्व द क्वेश्चन नंबर 1 फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 8. So children, copy down that question answer in the notebook as a practice purpose. Question number 3 we have not done, question number 7 we have not done, and 8 also we have not done, because 3 and 8 are similar, whereas 7 is there we have done in the explanation plan. So kindly copy it down in the notebook, whatever the question are there he was solved. We solved out the very first question of the exercise, children, that is about the calculation of the molar mass. Here you can see the molar mass formula. Molar mass is equal to the number of atoms present in the particular compound, that is number of atom or element, that is carbon 1 into atomic mass of carbon, plus 4 into atomic mass of hydrogen. Now you can see here 1 12 unified mass, that is the atomic mass of carbon, children, and 4 into hydrogen ka atomic mass hai 1. सो 12 यूनिफाइड मास प्लस 4 यूनिफाइड मास, सो उसका मास हो गया 16 यूनिफाइड मास. इफ यू वॉन्ट टू राइट ए एम यू, दैट इज ऑल्सो करेक्ट. एंड फॉर मोलर मास वी आर यूजिंग दैट ग्राम पर मोल. नाउ वॉटर, वेन यू टॉक अबाउट वॉटर इज हैविंग फॉर्मूला एच टू ओ. सो मोलर मास ऑफ एच टू ओ इज गोइंग टू बी देयर फाइंड आउट बाई 2, दैट इज द नंबर ऑफ एटम्स ऑफ हाइड्रोजन, इन टू एटमिक मास ऑफ हाइड्रोजन, प्लस 1 into atomic mass of oxygen, children. So here what we have, that is 2 into 1 unified mass plus 1 into 16 unified mass, that is equal to 2 unified mass plus 16 unified mass, that is equal to 18. So water ka jo bhi molar mass ho gaya, wo kitna ho gaya? 18 unified mass. Here we have 16 unified mass, iska jo bhi answer hai, wo hai 16. Now the last one, that is carbon dioxide gas. So same method we are using, that is number of atoms of carbon, that is 1 into atomic mass of carbon, that is 12, plus 2 into atomic mass of oxygen, that is 2 into 16, so we have 32 plus 12, so that is equal to 44 unified mass. So that is question number 1. Now we are moving to question number 2, that is related with the mass percentage. So here we have to find out the mass percentage for sodium sulfate, children. Sodium sulfate, we have learned how to make the formula. Sodium ka symbol idhar dekho, Na hai. और उसकी वैलेंसी है प्लस 1, और एसओ 4 दैट इज सल्फेट आयन, तो उसकी वैलेंसी है माइनस 2, चिल्ड्रन. सो वी आर राइटिंग द सिंबल फर्स्ट, दैट इज सोडियम एंड सल्फेट एसओ 4, देन वी आर राइटिंग द वैलेंसी प्लस 1 एंड माइनस 2, देन वी आर क्रॉस मल्टीप्लाइंग दैट वैलेंसी विदाउट टेकिंग साइन. सो वी आर टेकिंग द फॉर्मूला फॉर सोडियम सल्फेट, दैट इज Na2SO4. नाउ द सेम मेथड वी आर यूजिंग फॉर फाइंडिंग द मोलर मास. तो मोलर मास की जो भी कैलकुलेशन है उसमें हम लिखेंगे नंबर ऑफ एटम्स इन टू द एटमिक मास ऑफ द पर्टिकुलर एलिमेंट, दैट इज सोडियम, इन टू 1, दैट इज नंबर ऑफ एटम्स ऑफ सल्फर, दैट इज 1, एंड द एटमिक मास ऑफ सल्फर 32 यूनिफाइड मास, प्लस 4 इंटू 16 यूनिफाइड मास. तो यहाँ पे जो आप देख रहे हो वो है 46 प्लस 32 प्लस 64, तो दैट इज देयर इक्वल टू आंसर, दैट इज इक्वल टू 142 यूनिफाइड मास. नाउ वी हैव लर्न दैट हाउ टू फाइंड आउट द मास परसेंटेज, चिल्ड्रन. मास परसेंटेज इज देयर गोइंग टू बी फाइंड आउट बाई द नंबर ऑफ एटम्स into mass of the element into 100 upon total mass. So यहाँ पे सबसे पहले sodium का जो भी mass हम ढूंढे तो होगा वो 2. 2 is indicating that in sodium sulfate we have 2 particular atoms of sodium. So 2 into 23 unified mass upon total mass, that is 142, already we have just calculated here. So unified mass cut into 100 percentage we are finding. So 4600 upon 142, so we are getting the answer, that is 32.4 percentage. Okay, children, so that is about the sodium. Now we are finding the same for sulfur. So for sulfur also we have 1, that is sulfur atom present in sodium sulfate. So 1 into 32 unified mass upon total mass, that is 142, and overall is there multiplied by 100. So what are the value which we are getting? That is 3200 upon 142, so that is equal to 22.6%. Now mass percentage of oxygen, that is 64. How 64 comes? Because oxygen is 4. 4 into 16, that is the atomic mass of oxygen. So 16 for the 64 I have written directly. So that is 6400 upon 142. So
जो उसका आंसर आ रहा है वो है 45.0. यू कैन टेक 45 ऑल्सो इफ़ यू वॉन्ट टू राउंड अप द फिगर. डेट मीन्स कि टोटल मास परसेंटेज वो कंपाउंड का हमेशा कितना होगा, 100. ऑलवेज वॉट एवर द कंपाउंड इज हैविंग नियर बाई 99.9 और 99.7 और समटाइम वी आर गेटिंग द 100%. सो हाउ वी आर जस्ट गोइंग टू कैलकुलेट दैट, बाय एडिशन ऑफ ऑल द परसेंटेज. यू कैन सी हियर, ये जो भी है उसका एडिशन करो तो हमें मिल रहा है 100%. सो डेट मीन्स कि कंपाउंड इज देयर विच इज 100% with the particular respective elements. Now question number 3 already we have done in the explanation part, so we are moving to question number 4. Question number 3 already we have done in the explanation part. Now question number 4 is related with, we have to find out the amount which is produced. Amount stoichiometry se related hai, kitne mass, kitne mole, that what we have learned that 1 mole of carbon is burnt in air. Yahan pe jo bhi diya hua hai wo hai 1 mole of carbon is burnt in air. That means 1 mole of carbon burning require oxygen. So we are writing that carbon react with oxygen to produce CO2. Okay, and that is a combustion reaction where there is a formation of carbon dioxide. अब इसको stoichiometry के form में mole में लिखे तो होगा 1 mole of carbon react with 1 mole of oxygen to produce 1 mole of carbon dioxide. ठीक है, अब उसको हम लोग अगर मोलर मास के या तो एटॉमिक मास से रिलेटेड लिखते हैं तो कार्बन का जो भी एटॉमिक मास है वो है 12. तो यहाँ पे लिखेंगे हम दैट 12 ग्राम ऑफ कार्बन रिएक्ट विथ ऑक्सीजन, एटम का मास है 16 और यहाँ पे दो है तो हो गया 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन टू प्रोड्यूस. अब CO2 का मोलर मास अगर हम फाइंड करते हैं तो कार्बन का है 12, ऑलरेडी वी हैव फाइंड आउट इन क्वेश्चन नंबर 1, सो दैट इज 44. डैट मीन्स हमेशा जब भी एक मोल कार्बन बर्न्ड होता है तो कितना कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगा, तो वो हमेशा होगा 44 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इज गोइंग टू बी प्रोड्यूस. सो दैट इज अ वेरी फर्स्ट वन. नाउ वी सी द सेकेंड वन. सेकेंड इज 2 मोल ऑफ कार्बन इज बर्न्ड इन 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन. ठीक है, नाउ व्हेन वी विल टॉक अबाउट 1 मोल ऑफ कार्बन इट रिएक्ट विद 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन. तो यहाँ पे ऑक्सीजन का जो मास है वो है 32 से रिड्यूस होकर हो गया 16 ग्राम. डैट मीन्स कि जो कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रोड्यूस होगा वो भी कैसा होगा, रिड्यूस्ड होगा. डैट मीन्स कि वॉट एवर द पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड दैट इज 44 इज देयर गोइंग टू बी फॉर्म्ड बाय 16. सो वॉट अबाउट दैट पर्टिकुलर 16 ग्राम ऑफ, सो 32 से जो हो रहा है वो है 44, तो 16 से उसका हाफ हो जाएगा. डैट मीन्स 44 का हाफ हो गया 22 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन इज देयर गोइंग टू बी प्रोड्यूस व्हेन 1 मोल ऑफ कार्बन इज बर्न्ड इन 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन. सो हियर 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन दैट इज द लिमिटिंग रिएजेंट यू कैन सी हियर. सो वॉट एवर द ऑक्सीजन इज देयर इट इज लोअर इन अमाउंट हियर. सो हम बोलेंगे कि वो लिमिटिंग रिएजेंट हो सकता है इसके लिए. लास्ट वन इज वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज 2 मोल ऑफ कार्बन आर बर्न्ड इन 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन. 1 मोल अगर कर रहा है तो भी ऑक्सीजन लिमिटिंग रिएजेंट है और 2 मोल होगा तो भी ऑक्सीजन लिमिटिंग रिएजेंट होगा क्योंकि वो प्रॉपर अमाउंट में है, वो यूज्ड अप हो जाएगा. दैट मीन्स कि कार्बन इज़ अ एक्सेस रिएजेंट. यहाँ पे कार्बन ज़्यादा है तो वो इन द फॉर्म ऑफ एक्सेस रिएजेंट इट इज़ रिमेन अनरिएक्टेड. तो वो 24 ग्राम ऑफ कार्बन, 2 मोल दैट मीन्स वॉट 24, बिकॉज 1 मोल इज इक्वल टू 12 ग्राम ऑफ कार्बन. 12 ग्राम ऑफ कार्बन रिएक्ट विथ 16 ग्राम तो वो होगा 22. तो यहाँ पे जो भी दिया है 24 ग्राम ऑफ कार्बन तो उसमें से वो 12 ही यूज़ करेगा रिएक्ट विथ, सॉरी इट्स गोइंग टू बी ओनली यूज 6 ग्राम ऑफ कार्बन एंड फॉर्मिंग 22 ग्राम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. सो हियर व्हाट वी कैन सी इज दैट ऑक्सीजन इज लिमिटिंग रिएजेंट एंड इट ओनली यूज 6 ग्राम ऑफ कार्बन टू रिएक्ट विथ वॉट एवर द अमाउंट दैट इज 16 ग्राम ऑफ O2 टू प्रोड्यूस 22 ग्राम ऑफ CO2. सो दैट इज अबाउट द पर्टिकुलर स्टोइकियोमेट्री कैलकुलेशन रिलेटेड विथ मोल्स मास एंड द लिमिटिंग एंड एक्सेस रिएजेंट. नाउ व्हेन वी टॉक्ड अबाउट द क्वेश्चन नंबर 5. अब क्वेश्चन 5 की बात करते हैं तो दैट इज दे रिलेटेड विथ द पर्टिकुलर मोल्स एंड मोलारिटी. मोल्स दैट इज going to be find out by the given mass upon molar mass children. So when we'll talked about here that sodium acetate required to make 500 ml of 0.375 molar of aqueous solution, we have to find out the given mass where we are having the molar mass and we are finding the number of moles. 0.375 molar ka meaning kya hua, molar indicating that ki when we'll talked about the molarity, molarity is nothing but the number of moles is going to be dissolved in 1000 or we can write that 1 liter of solution. 1000 ml लिख सकते हैं या तो 1 लीटर. डेट मीन्स कि यहाँ पे जो भी है 0.375 मोल मोलर उसका मीनिंग हो गया कि 1000 ml सॉल्यूशन में
1000 ml जो भी है सोल्यूशन उसमें 0.375 मोल डिजोल्ड है, तो 500 ml में कितने होंगे? सो 0.375 × 500/1000 तो हो गए 0.875। और इसे फिगर आउट करते हैं तो ये 7 है, 5 से ज़्यादा है तो उसको 8 को हम क्रिएट करेंगे 9 में। सो ये हमारे पास जो ये मोल हो गए वो हो गए 0.19 मोल। चिल्ड्रन व्हेन वी टॉक अबाउट द मास रिक्वायर्ड एंड मोलर मास इज गिवन एंड नंबर ऑफ मोल्स वी हैव टू फाइंड आउट। सो हाउ वी आर फाइंडिंग आउट दैट नंबर ऑफ मोल्स दैट इज इक्वल टू गिवन मास अपॉन मोलर मास। यहाँ पे हमें गिवन मास ढूंढना है, 500 ml सोल्यूशन के लिए कितना मास रिक्वायर्ड है। तो 1000 के लिए जो मास रिक्वायर्ड वो है 82, तो यहाँ पे 500 के लिए कितना होगा? सो नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास है वो हमने ढूंढे 0.19, और मोलर मास है हमारे पास सोडियम एसिडेट का वो है हमारे पास है 82। यहाँ पे आप देख सकते हैं 82 g/mol दैट इज गिवन। दैट मीन्स नंबर ऑफ मोल दैट इज इक्वल टू गिवन मास अपॉन मोलर मास। सो गिवन मास इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल्स दैट इज 0.19 × 82। तो यहाँ पे मेरे पास उसका आंसर आ गया 50.4 g। सो दिस इज द स्टोइकियोमेट्री रिलेटेड विथ मोलारिटी। मोलारिटी दैट इज नथिंग बट द नंबर ऑफ मोल्स डिजॉल्व इन द 1000 ml लिख सकते हो या तो आप 1 l लिख सकते हो। यहाँ पे पूछा गया कि 1000 ml 500 ml के लिए कितना रिक्वायर्ड है। तो 1000 ml के लिए अगर 0.375 रिक्वायर्ड है तो हम लिखेंगे कि 500 के लिए कितने मोल्स रिक्वायर्ड होंगे। तो यहाँ पे हो गए 0.19 मोल। उसके बाद हमें गिवन मास ढूंढना है, डेट मीन्स नंबर ऑफ मोल्स का एक फॉर्मूला हमने देखा है कि गिवन मास अपॉन मोलर मास। तो यहाँ पर हमने नंबर ऑफ मोल्स भी ढूंढे हैं, मोलर मास भी हमारे पास है, तो हम जो भी वॉट इज द मास रिक्वायर्ड फॉर 500 ml ऑफ सोल्यूशन डेट इज इक्वल टू 0.19 × 82 डेट इज 15.4 g। सो डेट इज फॉर वॉट द स्टोइकियोमेट्री रिलेटेड विथ मोलारिटी, इसकी कैलकुलेशन है। सो यू कैन कॉपी दैट। नाउ मूव टू द क्वेश्चन नंबर 6। सो क्वेश्चन नंबर 6 इज रिलेटेड विद द मोलारिटी कंसनट्रेशन दैट इज नथिंग बट मोलारिटी। मोलारिटी यहाँ पे मोलारिटी ढूंढेंगे, मोलारिटी इज इक्वल टू नथिंग बट नंबर ऑफ मोल्स डिजॉल्व इन द सोल्यूशन विच इज देर इन लीटर। तो यहाँ पे दिया गया है HNO3 डेट इज नाइट्रिक एसिड वो है 69%। अगर 100% की बात करते हैं तो उसमें 69% है, उसे अगर ग्राम में कन्वर्ट करें तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि दैट 100 g ऑफ HNO3 विच कंटेन 69 g, परसेंटेज को हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, ग्राम में, बाय द मास। यहाँ पे देखो मैंने लिखा हुआ है कि बाय द मास। अब HNO3 नाइट्रिक एसिड का मोलर मास ढूंढते हैं तो मुझे मिलेगा 1 unified mass दैट इज द एटमिक मास ऑफ हाइड्रोजन, 14 unified mass दैट इज द एटमिक मास ऑफ नाइट्रोजन। यहाँ पे 3 atoms है नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, सो 3 × 16, तो यहाँ पे जो ओवरऑल एडिशन आया वो है 63 g/mol। अब नंबर ऑफ मोल दैट इज इक्वल टू वॉट गिवन मास अपॉन मोलर मास। यहाँ पे HNO3 का गिवन मास है 69 और मोलर मास हमने ढूंढा 63, तो ये HNO3 के मोल्स मुझे मिल गए 1.09 मोल। अब वॉल्यूम दिया है और डेंसिटी, वॉल्यूम ढूंढना है और डेंसिटी दी हुई है, तो हम कैसे ढूंढेंगे? डेंसिटी इज नथिंग बट द मास पर वॉल्यूम का रेशियो हो गया। यहाँ पे मास है जो है 100 g, टोटल सोल्यूशन का जो भी मास है वो है 100 g इनटू वॉल्यूम। वॉल्यूम हमें ढूंढना है तो हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, क्योंकि यहाँ पे डेंसिटी दी गई है। यू कैन सी हियर दैट डेंसिटी इज गिवन, डेंसिटी इज देयर गिवन। सो वॉल्यूम इज इक्वल टू मास पर डेंसिटी, तो मास है 100 g, टोटल मास जो है एंड 141.41। तो यहाँ पे जो भी वॉल्यूम मुझे मिला वो है मिली लीटर में, उसे लीटर में कन्वर्ट करें तो होल टर्म इज देयर मल्टीप्लाइड बाई 10^-3। तो यहाँ पे जो वॉल्यूम मुझे मिला वो है 70.9, और इधर यू कैन राउंड अप द फिगर विथ 71 × 10^-3, दैट इज अ वॉल्यूम विच वी आर गेटिंग इन लीटर। अब कंसनट्रेशन ढूंढना है, डेट मीन्स मुझे क्या ढूंढना है, मोलारिटी। मोलारिटी हम कैसे ढूंढेंगे, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ HNO3 अपॉन वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन इन लीटर। तो मोल मुझे मिले 1.09 मोल अपॉन वट इज द वॉल्यूम आई एम गेटिंग, दैट इज 70.9 × 10^-3 l। सो हम कॉन्सेंट्रेशन ढूंढेंगे इन द टर्म्स ऑफ मोलारिटी, दैट इज नंबर ऑफ मोल्स अपॉन द वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन इन लीटर। ऑफ पर्टिकुलर मोलारिटी के टर्म में आया है 1.09 अपॉन 17.9, यू कैन ऑल्सो टेक 71 × 10^-3। तो मुझे जो मोलारिटी में आंसर मिला, मोल पर लीटर, दैट इज मोलारिटी, तो मुझे मिला है 15.44 mol/L। चिल्ड्रन दैट इज अबाउट क्वेश्चन नंबर 1 to क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 3 ऑलरेडी वी हैव डिस्कस इन द एक्सप्लेनेशन पार्ट इन सेम मैनर। क्वेश्चन नंबर 7 एंड क्वेश्चन नंबर 8 ऑल्सो इज देयर। क्वेश्चन नंबर 8 इज सेम एज क्वेश्चन नंबर 3 एंड क्वेश्चन नंबर 7 ऑल्सो वी हैव डिस्कस्ड इन द एक्सप्लेनेशन पार्ट। सो कॉपी दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन नंबर 1 to क्वेश्चन नंबर 8 इन द नोटबुक
and we just do the particular remaining question number 9 onwards in the next lecture. Thank you.